हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। देख सकते हैं मैं चाउमीन बनाने जा रही हूँ क्योंकि मुझे चाउमीन बहुत अच्छा लगता है। मैं चाउमीन की तैयारी कर रही हूँ। हाय, देख सकते हैं मैं इसमें हरा मिर्ची रख रही हूँ। थोड़ा सा भुन गया है, उसमें थोड़ा हल्दी रखूँगी। देख सकते हैं इसमें जो सॉस वगैरह होता है वो सब मैं डालूँगी। ठीक है, देख सकते हैं ज़्यादा कुछ तो नहीं, ये जो मेरे पास कम पुलाव खाने के लिए है वो सब मैं डाल दे रही हूँ क्योंकि मैं अपने घर पे मैं और मेरी बेटी हूँ, मैं अकेली हूँ, इसलिए थोड़ा सा बना रही हूँ। आप सबको चाउमीन पसंद है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप लोग कैसे चाउमीन बनाते हैं, ज़रूर बताइएगा। आप मेरे ब्लॉग वीडियो में बने रहिए। थोड़ा सा भून रही हूँ। टमाटर सॉस डाल रही हूँ। और नमक रख रही हूँ इसमें स्वाद के अनुसार। इसमें चाउमीन डालकर मैं उसको थोड़ा देर भूनूंगी। थोड़ा गैस थोड़ा तेज़ है ना, इसलिए कम कर रही हूँ। प्लीज़ फ्रेंड, आप सबको पसंद है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे तो चाउमीन तावा पर बनता है और मेरे घर पे मैं कढ़ाई में ही बना लेती हूँ। जो नॉर्मल सब्ज़ी बनाती हूँ वो उसमें बना लेती हूँ। मैं मार्केट के नहीं खाती हूँ क्योंकि यहाँ से मार्केट थोड़ा दूर है और मुझे चाउमीन अच्छा लगता है खाने के लिए, तो इसलिए मैं घर पे बना लेती हूँ। देख सकते हैं बन के रेडी हो गया है और यहाँ पर मैं खा रही हूँ। देख सकते हैं मैं कैसे खा रही हूँ। आप सब को खाना है प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है।